ہلو السلام علیکم مولانا جی. وعلیکم السلام علی من اتبع الہدیٰ. جی ہاں مولانا, میں نے ان کو کل جو ہے غیب کی تاریخ بتائی تھی, یہ بچے کے سمجھ میں آئی نہیں غیب. انہوں نے کہا بھائی ہمارے عالم سے آپ پوچھ لیجیے. میں نے پوچھ لو بھائی. ہاں غیب کی بات ہے, اب بچے لوگ کے سمجھ میں کیسے آئے گی؟ جب بچے ہیں تو پھر بچے کے سمجھ میں کیا. نہیں مانتے نا, میں تو ابھی سو رہا تھا نیند میں, اٹھا کے بول رہے ہیں بھائی بات کیجیے. میں کیا بات کروں کس سے؟ ہم نے ان کو کہا تھا کہ مشہور مفسر علامہ محمود آلوسی بغدادی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی تفسیر روح المعانی میں علم غیب کی تاریخ لکھا, الغیب فی الاصل مصدر ذات الشمس وغیرہ اذا صرفت عن العين واستعمل في الشيء الغيب الذي لم تنزل به قرينه. جی غیب اصل میں صفت الشمس کا مصدر ہے. جی یہ اس وقت بولتے ہیں جب سورج آنکھوں سے پوشیدہ ہو جائے اور یہ لفظ غیب اس پوشیدہ چیز کے لیے استعمال کیا جاتا ہے جس کے لیے کوئی قرینہ یعنی دلیل قائم نہ ہو. یعنی غیب پوشیدہ چیز کو کہتے ہیں؟ اس پوشیدہ چیز کے لیے بولا جاتا ہے جس کے لیے کوئی قرینہ یعنی دلیل قائم نہ ہو. اچھا جی, علامہ قصائی شرح بخاری فرماتے ہیں وما یدرک بالدلیل لا یکون غیبا. تو پھر اللہ کا بڑا گیا تھا. ہاں سنیے سنیے, ٹھیک ہے آپ کی بات مان لی ہم نے کہ علم غیب وہ چیز ہے جس کے لیے دلیل قائم نہ ہو, ٹھیک ہے وہ پوشیدہ چیز, ٹھیک ہے. تو اگر اس دلیل کو اگر حق مان لی جائے تو پھر آپ اللہ تعالیٰ کو عالم الغیب مانتے ہیں کہ نہیں؟ بالکل. تو پھر اس میں دلیل نہیں قائم کریں گے؟ تو پھر آپ تو بول رہے کہ دلیل قائم نہ کی جائے. نہیں صاحب, لفظ غیب کی طرف تعریف ہو رہی ہے, اللہ کی ذات کی دلیل نہیں. لفظ غیب علامہ سچائی شرح بخاری فرماتے ہیں وما یدرک بالدلیل لا یکون غیبا, جو چیز دلیل سے معلوم ہو جائے وہ غیب نہیں ہے. جو چیز دلیل سے معلوم ہو جائے وہ غیب نہیں ہے. جی جی, یہ امام بخاری کے سارے فرما رہے ہیں. جی اب تھوڑا سا اب بتائیں مولانا کہ یہ دلیل میرا جو میں نے ان کو دیا کل صحیح ہے یا نہیں ہے؟ تفسیر بیضاوی میں امام بیضاوی فرماتے ہیں یؤمنون بالغیب کے ماتحت میں کہ والمراد بالخفی الذی لا یدرکہ الحس ولا تقضیہ بداہۃ العقل. سمجھ رہے ہیں؟ غیب سے مراد وہ چھپی ہوئی چیز ہے جس کو حواس نہ پا سکے. جی ہاں, یہ حواس نہ پا سکے یعنی حواس سے خمسہ جس کو بولتے ہیں نا. بالکل, ہاں. اور نہ بداہتا اس کو عقل چاہے. ہاں بالکل بالکل بالکل, یہی علم غیب ہے. اور یہی چیز تفسیر کبیر میں تفسیر کبیر صاحب تفسیر کبیر فرماتے ہیں قول الجمهور المفسرین ان الغیب هو الذي يكون غائبا عن الحاسة ثم هذا ينقسم الى ما عليه دلیل الى ما لا دلیل علیہ. جو آپ نے کہا نا وہی چیز یہاں پہ بھی ہے. سنیے, عام مفسرین کا قول ہے کہ غیب وہ ہے جو حواس سے چھپا ہوا ہو. آپ جو ہے حواس کو نہیں بول رہے تھے یہاں پہ, حواس بھی سمجھے, حواس سے چھپا ہوا ہو. پھر غیب کی دو قسم, جی پھر غیب کی سما ہاد یگ قسم الا ما علیہ دلیل و الا ما لا دلیل علیہ. یہاں پہ دو قسمیں کر دیا انہوں نے کہ پھر غیب کی دو قسمیں ہوتی ہے, ایک تو وہ جس پر دلیل ہے سمجھے, الا ما علیہ دلیل, ایک تو وہ ہے جس پر دلیل ہو, دوسری وہ ہے جس پر کوئی دلیل ہی نہیں. اسی طرح تفسیر روح البیان میں بھی یہ صاحب تفسیر روح البیان علامہ اسماعیل حقی جو ہے یؤمنون بالغیب کے تحت فرماتے ہیں وہ ما غاب عن الحس والعقل غائبۃ کاملۃ بحيث لا يدرک بواحد منه ابتداء بطریق البداہت وهو قسمان قسم لا دلیل علیہ وہو الذی یرید بقولہ اذ مفاتیح الغیب وقسم نصب علیہ دلیل کالثانی وصفاتی وہو المراد. غیب وہ ہے جو
हवास और अक्ल से पूरा पूरा छुपा हुआ हो, ठीक है। इसी तरह के इस तरह के किसी जरिए से इब्तिदान खुल्लम खुल्ला मालूम ना हो सके। गैब की दो किस्में, एक हो जिस पर कोई दलील ना हो, और वही किस्म इसी आयत से मुराद है कि अल्लाह ताला के पास गैब की कुंजियां, यानी जिस पर कोई दलील ना हो। हाँ, जिस तो इशारा कर दिया कि इससे मुराद वो इल्म गैब जो अल्लाह ताला के पास है, जिस पर कोई दलील ना हो। दूसरी किस्म वो जिस पर दलील कायम हो, जैसे अल्लाह ताला और उसकी सिफात, और वही हर जगह मुराद है। तो इस इन सब तारीफों से ये समझ में आ गया कि गैब उस चीज को कहते हैं जो हवास से खमसा से मालूम ना किया जा सके, है ना। बिल्कुल वही है, और हाँ तो अब हाँ अब दलील तो समझ, गैब की तारीफ तो समझ में आ गई कि गैब उसको कहते हैं जो हवास से खमसा से मालूम ना किया जा सके, उस पर दलील कायम ना किया जा सके। और उसको गैब नहीं कहते हैं जैसे हवास से खमसा के जरिए किसी मकी बात का इल्म हो, या तजर्बे से किसी बात का इल्म हो, या किसी के बताने से किसी मकी बात का इल्म हो। ये सब इल्म गैब नहीं है, क्योंकि यहाँ करीना दलील और वास्ता कायम है। बिल्कुल सही। अब आप ये बताइए कि आपको हमारे अकीदे में क्या एतराज है। कुछ नहीं, मैंने यही जुमला कर इस बच्चे को बतलाया था, यही तारीफ कल मैंने इसको बतलाई थी कि बेटा देखो गैब जो कुरान मजीद में अल्लाह के लिए इस्तेमाल हुआ है उसका पूरे मुफस्सिरीन ने यही तर्जुमा किया है और यही माना बयान किया कि वो चीज जो नजरों से पोशीदा हो और उस पर किसी किस्म की दलील देना हो और इस पोशीदा चीज पर दलील कायम हो और उस दलील से उस पोशीदा बात और चीज का इल्म हो जाए, उसको गैब नहीं कहते हैं। ये इल्म गैब की तारीफ है और दूसरा कुछ नहीं। नहीं नहीं, आप क्या बोल रहे, जिस चीज पर दलील कायम हो जाए वो दलील नहीं, यानी आप जो है फिर दूसरी तरफ जा रहे ना, जैसे जन्नत है, जन्नत एक मिनट, तो जन्नत पे तो दलील कायम है, जन्नत पे दलील है कि ना कुरान हदीस पे, तो जन्नत गायब है या जाहिर है, आप बोलिए ना मुझको, जन्नत गायब है या जाहिर है। गायब है। हाँ, तो फिर आप बोल रहे हैं कि गायब उस चीज को कहते जिस पे दलील कायम है, तो जन्नत की तो दलील कायम है। कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाता है कि जन्नत वो है जिसकी चौड़ाई जो है जमीन और आसमान से भी ज्यादा है, तो उसमें तो दलील कायम हो गई ना। आपने सुना नहीं, मैंने क्या तारीफ की कि जो हवास से खमसा से हासिल ना हो सके और हवास से खमसा से किसी भी तुरुक से वो हासिल ना किया जा सके, उसको गाइड कहते हैं। हाँ, अगर किसी अगर किसी पर दलील कायम हो जाए वो गाइड नहीं है। ये बात बिल्कुल अक्ल से बावरा है, क्योंकि जन्नत दोजख ये तो गायब है, कुछ रात ये तो गायब है, खुद खुदा हमसे गायब है, तो इस पर सबसे तो दलील कायम है कि खुदा है, कुल हु अल्लाहु अहद, खुदा पे दलील कायम है। जन्नत, जन्नत की चौड़ाई लंबाई जो है जमीन और आसमान से भी ज्यादा है, इस पे दलील कायम है। दोजख पे दलील कायम है, सिरात पे दलील कायम है, सब पे तो दलील कायम है। आप कह रहे हैं कि हर वो चीज जिस पे दलील कायम हो जाए वो गायब नहीं है, जबकि आप खुद कह रहे हैं दलील कायम है या हवा से खमसा से तो नहीं है ना। हाँ, हवा से खमसा से ये दलील कायम नहीं है। हाँ, आप ये बोलिए कि कुरान और हदीस से जिस पे दलील कायम हो जाए वो मुराद नहीं है, बल्कि जो हमारे अंदर हवास से खमसा है हम खुद कायम ना कर सके। जी, जिस पे हम दलील कायम ना कर सके, जिसको जो हमारे अकल से मावरा हो, जैसे कि मौजज़ा जो अकल से मावरा होता है, समझे, तो अकल से जो फौकल अकल हो उसको गैब कहते हैं, जो अकल में ना समझ सके। बात है, अब आप ये बताइए कि हम अहले सुन्नत वल जमात का जो अकीदा है इल्म गैब के बारे में, तो
हम पहले मैं पहले आपको अपना अकीदा बता देता हूँ ताकि आपको समझ में आए। वैसे आप जब आलिम है, आप कौन सी जमात से ताल्लुक रखते हैं? देवंदियत से? देवंदियत से ताल्लुक रखते हैं ना। तो आपको ये बता दिया जाए कि आपकी किताब में भी खुद ये साबित है, जैसे चांदपुरी साहब ने लिखा है अपनी किताब में, समझ रहे हैं, कि बाताए इलाही, बाताए इलाही नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को बाद उलूम गैबिया हासिल है। आप इस बात के कायल हैं? हाँ, तो यानी आप बाद उलूम गैबिया के कायल हैं, कि नबी को बाद उलूम गैबिया हैं। और इस बात को तो कासिम नानोतवी ने भी लिख दिया है कि नहीं, कि अगर इल्म गैब से मुराद बाद उलूम गैबिया हो, यानी गोया कि ये कहना चाहते हैं कि बाद उलूम गैबिया है ना, बात खत्म है। तो आप बाद उलूम गैबिया के कायल है या नहीं, पहले इस बात को क्लियर कर दीजिए। नबी को बाताए इलाही इल्मे गैब हासिल है या नहीं? अब हमारा भी अकीदा सुन लीजिए ताकि आप लोगों को समझ में आए कि हमारा क्या अकीदा है। आप हमारी किताब फतावा रज़विया खालिसुल इतिकाद को पढ़िए, समझ रहे हैं, उसमें साफ तौर पर लिखा हुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला विद्दात आलिमुल गैब है, उसको किसी ने गैब का इल्म दिया है, ठीक, विद्दात आलिमुल गैब है, उसके उसके बगैर बताए कोई एक हर्फ भी नहीं जान सकता। अब बताइए, यहां पे जब हमने ये कह दिया, हमारा ये अकीदा बन गया कि अल्लाह के बताए बगैर कोई एक हर्फ, कोई का मतलब समझते कोई भी, हाँ सब आ गए, तमाम मखलूक आ गए, तो अल्लाह के बताए बगैर कोई भी एक हर्फ भी नहीं जानता। बिल्कुल सही है अकीदा हमारा। हुजूर अलैहि सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और दीगर अंबिया किराम को अल्लाह ताला ने अपने उलूम गैबिया में से बाज उलूम गैबिया अता किया है। ये अकीदा तो आपको सही लग रहा है? बिल्कुल सही है ना। तो फिर लफड़ा क्या है? बिल्कुल सही है उस, तो ये अकीदा। और दूसरा हमारा अकीदा ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ने तमाम नबियों को अपने बाद उलूम गैबिया अता किए, मगर उन तमाम नबियों में सबसे ज्यादा उलूम गैबिया रब्बे कायनात ने हमारे आका को अता किए। तो देखिए अता किए, अभी पहले क्या बता दिया कि अल्लाह तबारक व तआला का इल्म गैब विद्दात है, उसको किसी ने गैब का इल्म दिया नहीं, वो खुद आलिम विद्दात है, आलिम आलिम, हाँ हाँ। और नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को जो इल्म गैब का इल्म हासिल है, तो बताते खुद नहीं बल्कि अल्लाह की अता से, अल्लाह का दिया हुआ है, हाँ अल्लाह का भी अल्लाह की अता से, वही दिया हुआ अता अल्लाह की अता से है। और इसी चीज को आपकी जमात के चांदपुरी साहब ने खुद लिख दिया है कि बाताए इलाही बाद उलूम गैबिया का इल्म नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को है। तो फिर आज जो है, आज जो सुन्नियों को, यानी हम अहले सुन्नत वल जमात को और लोगों को बदनाम किया जाता है कि भाई ये लोग नबी को आलिमुल गैब मानते हैं, आलिमुल गैब मानते हैं, अरे हमारा ये अकीदा है ही नहीं, तो फिर बदनाम क्यों किया जाता? गलत है जी, बिल्कुल बिल्कुल गलत है। हमारा अकीदा आपने खुल के जमात कर लिया। अब बहुत सारे लोग आप ही के जमात में से ये कहते हैं कि नबी को इल्म गैब अता करके, नबी को इल्म गैब किसी भी तरह से नहीं है, किसी भी तरह से नहीं का मतलब यह है कि न अताए इलाही है न बताते खुद है। तो चलो भाई, बताते खुद तो नबी को इल्म गैब नहीं है, लेकिन अताए इलाही से तो है ना, है वो है। अब आप यही बताइए कि जन्नत कैसी है, जन्नत
में बाघात है, जन्नत में हूरे है, जन्नत के बारे में हमने सुना, लेकिन जन्नत को हवास से खमसा से समझा जा सकता है? नहीं, जन्नत को हवा से खमसा से दही कायम की जा सकती, जन्नत पर नहीं की जा सकती। तो जन्नत क्या है? गैब है, जन्नत गैब है। उस गैब का इल्म हमारे आका को अल्लाह ने अदा किया, और हद तो यह है कि हमारे आका ने खुद अपनी आंखों से जन्नत का मुजाहिदा किया है, किया है ना। तो अब आप ये बताइए, दूसरी बात यह है कि अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद खुद फरमाता है, वमा हुआ अलल गैब बिदनीन, वो गैब बताने में बखील नहीं है, वो गैब बता। अब वो से मुराद क्या है? वो कि वो जो जमीर शान है, तो ये जमीर जो लौट रही है, ये इसका मर्जा क्या है? अल्लाह रब्बुल इज्जत की बात है बकौल आपके, के वो गैब बताने में वकील नहीं, यानी कौन गैब बताने में वकील नहीं? अल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज्जत गैब बताने में वकील नहीं। अब जाहिर की बात है, जब अल्लाह गैब बताने में वकील नहीं तो गैब बताता है किसको? बताता है हमें, आपको? हाँ, अपने नबियों को बताता है। अब आप बताइए, जब नबियों को गैब बताया तो उस गैब का इल्म नबी को हुआ कि नहीं? बिल्कुल हो गया। तो साबित हो गया कि नबी हाँ। तो मैं वही बोल रहा था कि इससे भी साबित हो गया इस आयत से, वमा हुआ अलल गैबी बिदलील, जिसने आपने कहा कि हुआ का मर्जा जाते बारी ताला है, तो अगर जाते बारी ताला को भी अगर मुराद लेते हैं कि जाते बारी ताला नहीं, अल्लाह गैब बताने में दखिल नहीं, तो पता चला कि अल्लाह नबियों को गैब बताता है ना। तो जब नबियों को गैब बताया, यानी गैब का इल्म दिया, बताया मतलब दिया, हमने किसी आलिम, हमने किसी अपने बच्चे को पढ़ाया, यानी हमने उसको इल्म दे दिया, वो आलिम बन गया है ना। इसी तरीके से रब्बे कायनात ने अपने अंबिया को इल्म गैब बताया, इल्म गैब, गैब का इल्म दिया है ना। तो इससे भी पता चला कि बाअपार इलाही, अल्लाह के बताने से, अल्लाह के करम से, अल्लाह की अता से हमारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इल्म गैब जानते हैं, है ना जी। जी जी। अब इसी तरीके से बहुत सारी आयतें हैं, जैसे आप यूं समझे, जैसे बहुत सारे लोग ये कहते हैं के नबी को इसका इल्म नहीं था, नबी को उसका इल्म नहीं था, नबी को उसका इल्म नहीं था, नबी को इसका। अरे भाई, नबी को किसका इल्म नहीं था, इससे क्यों पढ़े हो? अरे नबी को किस किस चीज का इल्म था, उसकी फहरिस्त तो देखो। अभी दूसरी बात यह है कि आप मुझे ये बताइए कि नबी को किस चीज का इल्म नहीं था, जबकि अल्लाह तबारक एक चीज है, एक चीज है, मैं आपको खुल के अपना अकीदा भी बताता हूँ। जैसे कि हम लोग, मैंने भी आपका अकीदा बता दिया अपना, कि अपन उलूम इलाहिया में से बाद उलूम गैबिया का इल्म अल्लाह ताला ने अपने नबी को दिया, ठीक है, मखसूस बंदों को बताया। अब इल्म माकाना वमा यकून, हाँ, जो कुछ हुआ और जो कुछ होगा, ये चीज क्या बोलते हैं कि वो लाहौर महफूज में लिखा हुआ है या नहीं, आप थोड़ा बताएंगे? सब है लिखा हुआ, हाँ, लाहौर महफूज में लिखा हुआ है, ठीक है। अब आप मुझे बताइए कि अल्लाह तबारक व ताला को सिर्फ इतना ही इल्म है जो लाहौर महफूज में है? उससे भी जायद है, उससे भी जायद है। तो पता चल गया कि इल्म माकाना वमा यकून, ये इल्म कुल्ली नहीं है जाते बारी ताला के एतबार से, ये मखलूक के एतबार से इल्म कुल्ली है, क्योंकि अल्लाह तबारक व ताला का इल्म तो लामुतनाही ही है। हाँ, इल्म कितना है अल्लाह को, गैब का इल्म कितना, ये तो किसी मखलूक को मालूम ही नहीं है। लेकिन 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 लौहे महफूज में जो इल्म है माकाना वमा यकून का, ये मुतनाही है।
तो पता चला कि अगर कोई बंदा ये कहता है कि नबी को इल्म माताना व माकूल है तो इससे भी एतराज नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये दाते बारी ताला के एतबार से इल्म कुल्ली नहीं है, ये मखलूक के एतबार से इल्म कुल्ली है, और इल्म माताना व माकूल से ज्यादा इल्म अल्लाह तबारक व ताला को कितना है कोई नहीं जानता। दूसरी बात यह है कि अल्लाह तबारक व ताला कुरान पाक में ही इरशाद फरमाता क्या के नहीं, अल्लाह तबारक व ताला कुरान पाक की शान बयान करते हुए फरमाता कि मेरी ये किताब, मेरा ये कलाम कलाम मुकद्दस वो किताब है कि तिबयान लिकुल शय है ना, तो कुरान में हर चीज का बयान है, कुल चीज यहाँ में कुल शय आ गया है ना, हर चीज का बयान है। अब आप मुझे बताइए कि कुरान में किस चीज का बयान नहीं, हर चीज का बयान है, हर चीज का बयान है, तो पता चला कुल चीज का बयान है। हाँ ये बात अलग है कि कुल चीज का बयान है, हमारी अक्ल वहां तक नहीं पहुंचती, लेकिन बयान कुल चीज का है ना। तो अब अगर कोई गंदा इसी आयत की बिना पर यह कह दे कि चूंकि कुरान में हर चीज का बयान मौजूद है, हर चीज का रोशन बयान है, अब इस कुरान में हर चीज का बयान है, अब इस कुरान को नाजिल किसके किया गया, नबी करीम पर, नबी पर नाजिल किया गया। सूरह रहमान में अल्लाह फरमाता है अर्रहमान अल्लमल कुरान खलकल इंसान अल्लमहुल बयान, रहमान ने अपने महबूब को कुरान बयान सिखाया कुरान का है ना। तो अब आप बताइए कि कुरान सिखाने वाला अल्लाह, सीखने वाला रसूल अल्लाह, और कुरान में हर चीज का बयान मौजूद, कुरान में हर चीज का बयान मौजूद, तो पता चला कि कुरान में सब चीज का बयान मौजूद है, तो इसी आयत से साबित हो गया कि हमारे आका को सब चीज का इमाती है, क्योंकि कुरान में सब चीज का बयान मौजूद है। अगर आप कहेंगे कि जब कुरान में सब चीज का बयान मौजूद है लेकिन नबी को सब चीज का इल्म नहीं है, तो जाहिर सी बात है पता चला कि नबी ने कुरान सही से पढ़ा नहीं, गलत हो जाएगा ना। तो ये जो इल्म माकाना या माया खून कहा जाता है, ये मुराद ये होती है, अगर समझ में आई आपको, ये मुराद नहीं होती कि अल्लाह तबारक व ताला को जैसा उलूम कुल्लिया हासिल है, अल्लाह तबारक व ताला को जितना इल्म है उतना नबी को, ये मुराद नहीं होता, वो मुराद नहीं है, सही है, बिल्कुल सही है। यही मैं आपको अभी बतलाना, ये बता, अब ये जो अभी आप मेरे सामने जो तफसीलात बयान की, आप बताइए कितना बारीक मसला है, इसको सिर्फ मुहक्कक उलमा और मुजल्लल उलमा ही इसमें बारीक हद तक पहुँच सकते हैं, आम इंसान की रसाई वहाँ तक नहीं पहुँच पाती है। जो बात अभी आपने की है उसको कमा हक कहूँ, आजिज ने समझा और आपने बताया, इसी तस्वीर करता रहा, आप बताइए किसी बारीक बीनी के क्या दूसरे गैर इल्म वाले लोग पहुंच सकते हैं वहां तक, नहीं पहुंच सकते ना, जिस जो लबो ले देते और जिस मतलब जो नहज पर आपने गुफ्तगु की इस वक्त, आप बताएं इसी लबो ले देते और इसी अंदाजे श्लोक से क्या एक गैर आलिमी कुरान को समझ सकता और पढ़ सकता है क्या, तो इसे इसलिए तो कहा गया है ये बिल्लू बिही कतीरा व यहदी बिही कतीरा, अगर कम इल्म भी, हाँ उससे क्या होता है कि कुरान को हदीस को समझने के लिए अपने, इसलिए कहा गया है ना कि अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्र मिनकुम, यानी उलिल अम्र की इताअत करो, बस अबू अहमद जिक्र इनकुम तुम लाता है ना, तुम नहीं जानते, हाँ तो हमारे आवाम को जो कम फहम कम कम समझ है उनको अपने उलमा से समझना चाहिए। और मैं उन लोगों को कहना चाहता हूँ जो सुन्नियों पर एतराज कर दे कि सुन्नी लोग तो बस भाई इल्म कुल्ली मादार, भाई इल्म कुल्ली क्या है वो तो समझो, वो पहले समझो, जी इल्म कुल्ली अगर सुन्नी बोलता है तो वो किस हिसाब से बोलता है, वो चारिंग से पूछो आपसे बोलता है, जी इल्म कुल्ली अगर कुल कहा है तो वो किस नौजियत से कहा है, हाँ पहले उसको समझेंगे, जी नहीं बिल्कुल सही आपका जवाब है ना, बिल्कुल सही है। अब ये बच्चों को क्या मालूम होता है कि भाई माँ का ना वो मा यकून से क्या मुराद है करके,
गैर से क्या मुराद है करके अब ये बच्चों लोगों को तो मालूम होता नहीं है, इसीलिए हम लोग इसको दलील दे करके समझा देते हैं कि भाई देखो अल्लाह तबारक तआला ने जगह बजह आपको इस तरह से अल्फाज रखे थे फरमाया अल्लमका मा लम तकुन तालमुका मा लम तकुनु तालमून वगैरह वगैरह। अब इसमें जो है आप सिर्फ अपने जो है जो अकायद अल्लाह ने बयान फरमाए उस पर कायम रहो और इसके बारीक दीनी पर आप हजरात की जो सर बहुत मुश्किल है, हमने कहा करके इनको खामोश कर देते मौलाना। तो यही बात है, आप जो ये इतनी इंतशारबाजी और इफ्तराबाजी हिज्ब बयानी गज्ल बयानी फरेब दही लोगों को दी जाती है, कसम खुदा की मैं बोलता हूँ इंसान अगर हमारी किताब में बारीक बीनी से नजर करे और समझने की कोशिश करे तो एतराज अपने आप दफा हो जाएगा। बिल्कुल बात सही है, एतराज खुद ब खुद एतराज उलमा में नहीं है मौलाना, मैं जब एक बात बताता हूँ एतराज उलमा में नहीं है, एतराज जो है उलमा में एतराज जो अवाम में नहीं है, अवाम में असल अवाम जो है ये देखिए देखिए जो आपने कहा कि जो उलमा में जानते हैं माँ काना व माँ यकूनों का जो आपने मिसाक और जो आपने बुनियाद रखी है वो आप समझ गए हम समझे मगर इसको अवाम नहीं समझेगी। तो आवाम को इस चीज को समझाना पड़ेगा, जैसे आप वहाँ के आलिम हैं तो आप बताइए भाई कि देखो भाई अगर से हम देवबंदी हैं मगर हमारा अकीदा है कि अल्लाह तबारक व तआला की अता से हमारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को उलूम गैबिया हासिल है, बात आए इलाही हासिल है, नबी को जाती तौर पर इल्म गैब नहीं है, जाती तौर पर इल्म गैब नहीं है, और जितना इल्म गैब अल्लाह को है उतना नहीं है, लेकिन अगर कोई कहता है कि इल्म मकाना व माकून का इल्म नबी को है तो गलत है। ठीक है मौलाना, जज़ाकुमुल्लाह, आपका भी वक्त काफी लिया गया और जो है मेरा भी वक्त काफी लिया गया मगर इस पर जो है थोड़ी बातचीत हो गई अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत हद तक रफा इस्तेमाल हुआ, मैं इंशाल्लाह इस बच्चे को समझा दूंगा। ठीक है, कोशिश करूंगा इसको समझाने की, जैसे भाई आपने जो कुछ कहा मैं वही मतलब जो है समझाने की कोशिश करूंगा, अल्लाह से दुआ करें अल्लाह खैर का मामला करना। ठीक है, अस्सलाम वालेकुम।